कश्मीर के दिल यानी श्रीनगर में है 22 स्क्वायर किलोमीटर में फैली ये डल लेक। ये इतनी बड़ी लेक है कि इसमें ऑलमोस्ट 50,000 से ज़्यादा लोग रहते हैं और यहाँ पर पानी पर ही घर भी हैं, मार्केट भी है, सब्जी मंडी भी, एटीएम भी, पोस्ट ऑफिस और स्कूल भी। मतलब एक पूरा का पूरा टाउन बस इस लेक में ही बसता है। शिकारा के नाम से फेमस इन बोट से ही डेली नीड्स की ऑलमोस्ट सभी चीज़ें यहाँ के लोगों तक पहुँचती हैं। जब हमको कुछ सामान लाता है हम अपनी किश्ती में जाते हैं, वहाँ सामान लाते हैं। यहाँ जिस तरह किसी को अपनी गाड़ी होती है इसी तरह हमारी भी एक किश्ती होती है, ये भी हमारी एक गाड़ी है। हम इसी